अब हम चाबी बंद कर दे। बाबा ये बैठ नहीं रहा है। तो बैठाओ बैठाओ। ड्राइवर को खुश रखोगे तो ड्राइवर बैठेगा भैया। आप ड्राइवर को खुश नहीं रखते ना, इसलिए ड्राइवर बैठ नहीं रहा है ना। हाँ। ड्राइवर को खुश करने के लिए क्या करना पड़ता है बताओ। कुछ नहीं। जुग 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 जुग। बैठ गया। हाँ। जुग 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 जुग। जुग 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 वेदांत, ये आपकी बाइक चला कर दिखाओ। कौन सी बाइक है? बुलेट। बुलेट। हाँ। दो